सबसे पहले बंद कर देता हूँ। हाँ, तो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल, होप यू आर फाइन एंड वेल। और आज की वीडियो है नॉइज़ पोल्यूशन के ऊपर कि धीरे धीरे नॉइज़ पोल्यूशन काफ़ी बढ़ रहा है और मुझे एक ड्राइंग बनानी थी दीदी की। चलो मजाक बंद करता हूँ। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल, होप यू आर फाइन एंड वेल। और आज की वीडियो है नॉइज़ पोल्यूशन के ऊपर, जो कि मेरी दीदी ने मुझे कहा है। दीदी को प्रोजेक्ट मिल रहा था 1 मंथ पहले, दीदी ने उसे नहीं किया और आज मुझे कह रहे हैं दीदी कि कल दीदी को प्रोजेक्ट सबमिट करना है, तो मुझे आज ड्राइंग करके दो। और मेरी एग्ज़ाम अगले मंथ में है, मैं अभी स्टडी कर रहा हूँ। तो मैं दीदी से कहा कि दीदी फिर मैं नॉर्मल ड्राइंग कर दूंगा, अगर दीदी पहले करते तो मैं हाइपर रियलिस्टिक ड्राइंग करता। तो अभी मैंने इसमें नॉर्मल ड्राइंग की है। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम लेट्स गेट स्टार्ट द वर्क। तो मैंने यहाँ ऑलरेडी ड्रॉ कर रखा है, अब मैं इसे डार्क करूँगा ब्लैक स्केच से। तो एक स्केच हो चुका है हमारा। तो मैं अब सेकेंड पेज पे ड्रॉ किया है, तो यहाँ पे कर लेता हूँ आउटलाइन।
करके है क्योंकि मुझे अभी घर जाके पढ़ाई करनी है, क्योंकि जैसे मैंने कहा है कि अगले मंथ में मेरी एग्जाम है, तो मुझे अभी घर जाके रिवाइज मारना पड़ेगा सब कुछ। तो मैं आगे की ड्राइंग बाद में करूँगा, उसका भी वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइस। और हाँ, लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं, बाय।